students, I hope you all are fine. Today we are going to start our next exercise, that is how to find out LCM by using prime factorization. We have already done the prime factorization method for the HCF. Now we will do that prime factorization and then we will find out our LCM. Okay, let's start with the question number 1. Today we will do up to question number 4 only. Okay. Half parts I will do here and remaining parts up to question number 4 you have to do and you have to send it to me. So let's start with the question number 1, first part. Okay. So now question number 1, first part. What we have to do here? We have to do first prime factorization. So 8 and 12 is given to us. Okay. So what we will do? First we will do the prime factorization of the 8. In the prime factorization we have to take the prime factors here. हमें यहाँ पे सिर्फ prime factors ही लेने होते हैं. 2 4s are, 2 2s are, then 2 1s are. Okay. Now for the 12, 2 6s are, 2 3s are, and 3 1s are. Okay. So now write the factors for the 8. Factors of 8 is equal to 2 into 2 into 2 into 1. Factors of 12, that is 2 into 2 into 3 into 1. Here you can also write the prime factorization of 8. आप यहाँ पे ऐसे भी लिख सकते हैं. Prime factorization of A. फिर आप यहाँ पे factors लिख सकते हैं. Okay. So कोई difference नहीं है इसमें ज़्यादा कि मैं यहाँ पे prime factorization लिखती हूँ या factors लिखती हूँ. Okay. So now in the LCM, LCM means least common multiple. हमें क्या करना है? Common multiples लेने हैं. Here we will not take the common factors. हम common multiples की बात करेंगे. Multiples means 2 को अब यहाँ पे आप यहाँ पे जब LCM लिखेंगे it's not properly working. Okay, when you will do here LCM least common multiple, जब आप यहाँ पे LCM निकालेंगे so हमें क्या करना है? First we have to move to the first number पे जाना है. वहां पे जो नंबर फर्स्ट जो नंबर आया आपका जो फर्स्ट फैक्टर है व्हाट इज दैट? 2. सो आपको 2 को चेक करना है कि यहाँ पे और यहाँ पे 2 कितनी बार है. हेयर 2 इज मैक्सिमम 3 टाइम एंड हेयर 2 इज ओनली 2 टाइम. यहाँ पे 2 दो बार आया है, यहाँ पे 2 आपका 3 टाइम आया. तो आपको इनमें से मैक्सिमम लेना बिकॉज हेयर वी आर टॉकिंग अबाउट द मल्टीपल्स की बात कर रहे हैं. सो मैक्सिमम लेना आपको यहाँ पे. सो 2 को आप यहाँ पे 3 टाइम लिखिए. Now go to next number. अब 2 से next क्या आपका 1 को write करने की need नहीं है because 1 से multiply करोगे तो 1 ही आ जाएगा. ठीक है. उसके बाद 2 then 1 यहाँ पे 2 already we have taken. So हम अब इसको नहीं देखेंगे. Next 3 number. So अब आपको 3 check करना है. 3 कितनी बार आया maximum. यहाँ पे 3 one time है, यहाँ पे 3 है ही नहीं. So उसको one time ही यहाँ पे write कर लेंगे. अगर आपको 1 लिखना है तो अब आप लिख सकते हैं. So now multiply this. 2 2s are 4, 4 2s are 8 and 8 3s are 24. So, यहाँ पे जो 24 है वो हमारा क्या आ जाएगा बेटा? 24 is our LCM. I hope you understand factors निकालने हैं यहाँ से भी. फिर आपको देखना है कि जो you have to write here each and every factor. यहाँ पे आपको each and every number लिखना है जो भी आपका prime factorization में आया है. But आपको LCM में उसको maximum time लेना है. मीन्स वो एक नंबर में मैक्सिमम टाइम जितना भी मैक्सिमम आया यहाँ पे वो 3 टाइम था, यहाँ पे 2. तो मैंने मैक्सिमम लिया उसका 3 टाइम. फिर 2 टाइम वाला नहीं लिखना. नाउ नेक्स्ट नंबर आपने 3 देखा और 3 को यहाँ पे 1 टाइम लिखने बिकॉज ये 1 टाइम ही आया था. नाउ वी डू द क्वेश्चन नंबर फर्स्ट बी पार्ट. Question number first B part. What is given? Given is 9 and 21. Here is given 9 and 21. So I am doing here question number first B part 9 and 21. So do the prime factorization. First 9 की कर लेते हैं यहाँ पे.
थ्री जा थ्री वन जा वट अबाउट 21 थ्री सेवन जा सेवन वन जा फिनिश। सो नाउ मैंने भी बोला था आपको आप यहाँ पे फैक्टर्स भी लिख सकते हैं और प्राइम फैक्टराइजेशन भी लिख सकते हैं। सो मैं यहाँ पे फैक्टर्स ही लिखती हूँ। फैक्टर्स ऑफ नाइन थ्री इंटू वन, फैक्टर्स ऑफ 21 थ्री इंटू सेवन इंटू वन। सो व्हाट विल बी द एलसीएम? लिस्ट कॉमन मल्टीपल, फर्स्ट नंबर पे जाना आपको, फर्स्ट नंबर में जो फर्स्ट फैक्टर उसको चेक करना, थ्री यहाँ पे टू टाइम्स है, यहाँ पे वन टाइम है, सो मैं कौन सा लूंगी? मैक्सिमम वाला, टू टाइम वाला। नाउ नेक्स्ट इज वन, लिखना है तो लिख लीजिए। नेक्स्ट वन के बाद फिर थ्री, थ्री आई हैव ऑलरेडी टेकन, मैंने पहले से ही ले लिया। नाउ दिस सेवन, सेवन हाउ मेनी टाइम? ओनली वन टाइम, सो यू विल राइट हियर सेवन ऑल्सो, मल्टीप्लाई दिस। थ्री थ्री जा नाइन एंड नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री। ओके सो नाउ आई एम डूइंग द क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर सेकंड फर्स्ट पार्ट। व्हाट इज दैट? दैट इज 24 एंड 18, 24 एंड 18। सो डू द प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ बोथ। टू वन जा देन टू जा, टू सिक्स जा टू थ्री जा थ्री वन जा, ठीक है। सो ये मैंने क्या कर दिया यहाँ पे 24 की प्राइम फैक्टराइजेशन कर दी। लुक एट हियर, यहाँ पे मैंने सभी प्राइम नंबर्स ही लिए, ना तो यहाँ पे आपको 4 नहीं लेना है, 9 नहीं लेना है, ओके तो आपको यहाँ पे प्राइम नंबर्स ही लेने हैं। नाउ द प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ द 18, 2 के टेबल में आता है, 2 9 जा 3 3 जा देन 3 1 जा। नाउ व्हाट आर द फैक्टर्स ऑफ 24? राइट हियर, फैक्टर्स ऑफ 24 दैट इज 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 3 इंटू 1। व्हाट आर द फैक्टर्स ऑफ 18? 2 इंटू 3 इंटू 3 इंटू 1, हियर 2 3 टाइम, 3 1 टाइम, 3 2 टाइम एंड 2 1 टाइम। सो मैक्सिमम वाला आपको ले लेना। अब देखिए हमारे कौन कौन से नंबर आए थे, 2 3 एंड 1 ही आया फैक्टर्स में, 2 आया 3 देन 1, सो मैक्सिमम 2 यहाँ पे 1 टाइम है, यहाँ पे 3 टाइम है, सो मैं ये वाला लूंगी, ठीक है। थ्री यहाँ पे वन टाइम आया, यहाँ पे थ्री कितनी बार आया बेटा? टू टाइम, सो मैं ये वाला लूंगी। और वन तो आप कहीं से भी ले सकते हो, सो व्हाट विल बी योर एलसीएम? टू इंटू टू इंटू टू इंटू थ्री इंटू थ्री इंटू वन, मल्टीप्लाई दिस। टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एंड एट को किससे करना आपको? नाइन के साथ, एट नाइन जा 72। दिस इज आवर आंसर। I hope you understand the LCM by using the prime factorization. Now we'll do question number second, D, B part. सेकेंड बी पार्ट, व्हाट इज दैट? इन दैट वी हैव टू टेक 24 एंड 32। सो 24 के फैक्टर्स आपने अभी निकाले थे, क्वेश्चन नंबर सेकेंड बी पार्ट 24 एंड 32। सो आई एम डूइंग हियर 24, 2 12 जा 2 6 जा 2 3 जा 3 1 जा। व्हाट अबाउट द 32? 32 2 16 जा 2 8 जा 2 4 जा देन 2 2 जा एंड 2 1 जा। इन द 32, 32 में हमेशा आपका 2 आता है 5 टाइम, ओके सो लुक एट हियर 1 2 3 4 5, 5 टाइम 2 आ गया। सो नाउ द फैक्टर्स ऑफ 24 क्या है? 2 इंटू 2 इंटू 2 3 टाइम 2, 1 टाइम 3 एंड देन 1। हियर इज ओनली द, व्हाट आर द फैक्टर्स ऑफ 32? That is 2 into 2 into 2 into 2 into 2, 5 times 2 लिखना है, then 1 लिखना है, okay? So 1, 2, 3, 4, 5. Now LCM, LCM में हमें क्या लेना? Maximum time, जितनी भी maximum, maximum बार वो number आया, आपको वो वाला लिखना है। So यहाँ पे तो 2, 3 time आया था, यहाँ पे 2, 5 time आया,
तो मैं यहाँ पे एलसीएम में 2 को 5 टाइम लिख लूंगी, ठीक है। नाउ लुक एट दी 3, यहाँ पे 3 है बट यहाँ पे नहीं है, सो 3 ओनली 1 टाइम आया, तो मैं 3 को भी यहाँ पे राइट करूंगी एंड 1, ओके। सो अब आपका आंसर क्या आ जाएगा, जब 2 को आप 5 टाइम मल्टीप्लाई करोगे यू विल गेट द 32, 2 टू द 4, 4 टू द 8, 8 टू द 16, 16 टू द 32, देन 32 3 जा करना आपको, 32 3 जा, सो 3 टू द 6 एंड देन 9, 96, और आंसर इज 96, ओके। नाउ विल डू द क्वेश्चन नंबर 3 ए पार्ट, आई एम डूइंग हियर क्वेश्चन नंबर 3 ए पार्ट, व्हाट आर द नंबर्स 21 एंड 63, 21 एंड 63 ये नंबर, सो डू द प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ दिस, 3 7 जा 7 1 जा, हियर 3 2 जा देन 1 जा, 3 7 जा 7 1 जा, सो व्हाट आर द फैक्टर्स ऑफ 21, 21 के टेबल में ओनली 3 7 एंड 1, व्हाट आर द फैक्टर्स ऑफ 63, देयर इज 3 2 टाइम एंड 1 टाइम 7 देन 1, सो अब हमें क्या करना, वी हैव टू सेलेक्ट द नंबर्स, वी हैव टू राइट ईच एंड एवरी नंबर इन द एलसीएम, हमें हर एक नंबर यहाँ पे राइट करना है, ईच एंड एवरी फैक्टर वी हैव टू राइट, बट वो मैक्सिमम टाइम कितनी बार आया वो वाला लिखना, सो यहाँ पे देखिए 3 1 टाइम है, यहाँ पे 2 टाइम है, तो मैं 2 टाइम वाला यहाँ पे राइट करूंगी, नाउ 7 हियर इज 1 टाइम, हियर इज ऑल्सो 1 टाइम, सो दोनों में ही एक एक बार आया, सो आपको 1 टाइम यहाँ से राइट कर लेना, और 1 को आप कहीं से भी लिख लीजिए, बिकॉज 1 का मल्टीप्लीकेशन पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, ठीक है। सो यहाँ से 3 3 जा 9 एंड 9 7 जा 97 जा 63, सो दिस विल बी आर आंसर। नाउ द क्वेश्चन नंबर 3 डी पार्ट आई एम डूइंग, ओके, क्वेश्चन नंबर 3 डी पार्ट वी विल डू हियर, I'm doing here question number 3 D part. What is the statement? 60 and 90. Okay. So first, by using the prime factorization method, we will find out their factors. So right here 60. 60 को यहाँ पे लिख लेते हैं. Factors find out करेंगे. 2 3s are then 0. 2 15 are then 3 5s are 5 1 are finish. 1 तक हमें करना होता है. Now about the 90. Divisible by 2 because last digit is 0. So 2 4 is 8 and then 2 5 is 10. Again, not going on 2, it will go on the 3. 3 1 is 3 5 is 3 5 is 5 1 is finish. So what are the factors of 60? You will write here. Factors of 60, factors of 90. What are the factors of 60? 2 times 2, then 3, then 5. 2 into 2 into 3 into 5 into 1. What about this 90? 2 into 2 into 3 into 3 into 5 into 1. LCM. अब मुझे पता है, सबको पता है कि अब हमें यहाँ पे क्या लेना है, सबको समझ आ गया अब LCM कैसे निकालना है, क्या करना है हमें, हमें नंबर को चेक करना, फैक्टर्स को चेक करना है, एंड फैक्टर्स ईच एंड एवरी फैक्टर वी हैव टू राइट हियर, मीन्स हमें यहाँ पे ये सारे के सारे फैक्टर लिखने हैं, बट क्या करना है कि जो मैक्सिमम टाइम वो आया है उस नंबर को उतनी बार लिखना है, सो यहाँ से देखो 2 1 2 टाइम्स, यहाँ पे ओनली 1 टाइम, सो मैं मैक्सिमम वाला लूंगी, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या ले लेंगे, 2 2 बिकॉज वी आर टॉकिंग अबाउट हियर मल्टीपल्स की बात करते हैं हम यहाँ पे, ठीक है, दैट्स व्हाई। सो नाउ 3, यहाँ से 3 2 टाइम है बिकॉज वहां पे तो 1 टाइम ही है, सो वी विल टेक द 3 2 टाइम। नाउ 5 हियर इज 1 टाइम, हियर इज, सो यू कैन टेक एनी वन, कोई भी इनमें से ले लीजिए, बिकॉज आपको ये नहीं है कि 5 दो बार आया तो दोनों बार लिखना है, नहीं, यू हैव टू चेक ए पर्टिकुलर नंबर, एक पर्टिकुलर नंबर को चेक करना कि उसमें कितनी बार आया हो, जिसमें मैक्सिमम बार आया वहां से पिक करना, देन यू हैव टू राइट, डू द मल्टीप्लीकेशन। नाउ लुक एट हियर, 2 2 इज 4 एंड 4 5 इज 20, सो 0 आ जाएगी यहाँ से 20 की, देन 2 विल हमारे पास क्या रह जाएगा, 2 2 4,
फोर फोर फाइव जा 20, सो आपको 9 एंड 2 जा 180, सो यू दिस विल बी योर LCM, लिस्ट कॉमन मल्टीपल। कैसे मल्टीप्लाई करना, जब आपके पास 5 होता है तो 5 को हमेशा ऐसे मल्टीप्लाई करो कि आपको जीरोस मिल जाए। तो मैंने क्या किया, 5 टू जा 10, देन 10 टू जा 20, 20 की मैंने जीरो लगा दी, 2 रह जाएगा आपके पास, 3 जा 9, 9 को 2 से करोगे तो क्या हो जाएगा, 18 आ जाएगा, ठीक है। सो ये 180 आपका आंसर आ गया। नाउ द क्वेश्चन नंबर 4, देखिए यहाँ पे 6, 8 एंड 12, ये बहुत छोटे छोटे नंबर आप इनके कर लोगे, मैं ये वाला आपके लिए कर देती हूँ। क्वेश्चन नंबर 4 का डी पार्ट, क्वेश्चन नंबर 4 डी पार्ट, ओके, व्हाट इज दैट, 21, 27 एंड 30। सो फर्स्ट विल डू द प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ द 21, ओके, सो हियर 3, 7 जा 7, 1 जा फिनिश। व्हाट अबाउट द 27, दिस इज ऑल्सो डिविजिबल बाय 3, 3 9 जा 3, 3 जा 3, 1 जा। नाउ अबाउट दी 30, 2, 15 जा, देन 3, 5 जा 5, 1 जा। नाउ यू हैव टू राइट ऑल दी फैक्टर्स, तीनों के फैक्टर लिखेंगे पहले हम, ओके, तो यहाँ पे कर लेते हैं, दैट इज द सेपरेट सम, ये अलग से हमारा फैक्टर्स ऑफ 21, फैक्टर्स ऑफ 21, व्हाट आर दैट, दैट इज 3 × 7 × 1, फैक्टर्स ऑफ 27, व्हाट आर द फैक्टर्स ऑफ 27, दैट इज 3 times, यस बेटा। नाउ व्हाट आर द फैक्टर्स ऑफ 30, फैक्टर्स ऑफ 30, सो दैट इज 2 × 3 × 5 × 1। नाउ वी हैव टू टेक आवर एलसीएम, एलसीएम में क्या करना है, वी हैव टू राइट ईच एंड एवरी फैक्टर, बट जितनी बार वो मैक्सिमम टाइम आया है वो वाला हमें यहाँ पे राइट करना। सो 3 यहाँ पे 1 टाइम है, 3 यहाँ पे 3 टाइम है, यहाँ पे ओनली 1 टाइम, सो मैं मैक्सिमम 3 जो आया था किसी नंबर में वो वाला हम यहाँ पे राइट कर लेंगे। नाउ व्हाट अबाउट दिस 7, अब हम नेक्स्ट नंबर पे जाएंगे, 7 हियर 1 टाइम, देयर इज नो 7, देयर इज आल्सो नो 7, सो 7 एक ही बार आया वो भी एक नंबर पे, विल राइट दैट। नाउ नेक्स्ट 1 है, फिर 3 है, देन 1, देन 2, लुक एट हियर, 2 यहाँ पे 1 टाइम है और कहीं 2 है ही नहीं, सो 2 को 1 टाइम ही राइट कर लो। देन आपको क्या है, 3 ऑलरेडी यू हैव टेकन। नाउ दे 5 हेयर ओनली, नॉट इन एनी अदर नंबर, नाउ मल्टीप्लाई दिस, देन यू विल गेट योर आंसर। सो आप मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, यहाँ पे मैं आपको बता रही थी कि पहले आपको क्या करना है, 5 को मल्टीप्लाई करना है 2 के साथ, 4 के साथ, सो दैट यू कैन गेट दी 0, सो 5 टू जा क्या हो जाएगा, 10 हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ से आपको 10 मिल जाएगा, ये जो रिमेनिंग है इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, क्या आ गया यहाँ से, 3 3 जा 9 9 3 जा 27 एंड 27 एंड 70 को हमें मल्टीप्लाई करना है, 27 × 70, ओके, सो डू दैट। अब इसको कर लीजिए, यहाँ से 0 एंड में लगाइए, 7 7 जा 49, 4 विल बी देयर, 7 2 जा 14 एंड दिस 14 एंड दिस 18, सो व्हाट इज आर एलसीएम, आर एलसीएम इज 1 8 9 0, ओके, आई होप यू अंडरस्टैंड। सो यू हैव टू डू द रिमेनिंग पार्ट ऑफ दिस एक्सरसाइज, दिस पार्ट्स यू हैव टू नोट डू, ये मैंने कर दिए हैं, ठीक है। सो अब आपको क्या करना है, जो पार्ट आप ये रह गए, लाइक क्वेश्चन नंबर 1 में आपको कौन सा करना है, सीडी, हियर ऑल्सो सीडी, इन द क्वेश्चन नंबर 3 यू हैव टू डू बीसी, एंड क्वेश्चन नंबर 4 में ए बी सी। अब तो क्वेश्चन नंबर 4 डू, वी विल डू द रिमेनिंग एक्सरसाइज इन द नेक्स्ट वीडियो लेक्चर, ओके, थैंक यू।